नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। अभी अभी आई बड़ी खबर, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना वरना आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दिवाली आने से पहले पटाखों को लेकर बवाल मच गया। कई पटाखों को पूरी तरीके से बैन कर दिया गया है, तो कई पटाखे फोड़ने के लिए टाइम निश्चित कर दिया गया है। बढ़ते प्रदूषण और लोगों की सुरक्षा के लिए फैसला लिया गया है। यदि आप भी इस दिवाली पटाखा फोड़ना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास केवल 2 घंटे का ही समय है। जानिए क्या है पटाखे फोड़ने का समय। 2 घंटे पटाखे फोड़ने का यह फरमान उत्तर प्रदेश सरकार ने सुना है, यानी यूपी के रहवासियों को पटाखे फोड़ने के लिए केवल 2 घंटे दिए गए। सरकार के आदेश के अनुसार प्रदेश में रात 8 से 10 बजे के बीच ही पटाखे जलाए जा सकेंगे। जारी गाइडलाइंस के अनुसार जिला प्रशासन को पटाखे जलाने की जगह तय करनी होगी। इसके साथ ही यदि कई नियमों का उल्लंघन किया गया तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। सरकार ने जनता से सामुदायिक जगहों पर ही पटाखे चलाने, लाइसेंसधारी विक्रेता से पटाखे खरीदने की अपील की गई है। सरकार ने लोगों से अपील भी की है कि सुरक्षा के लिए जैसे वे पटाखे लाइसेंसी दुकान से ही खरीदे, क्योंकि नकली पटाखे से किसी को कोई नुकसान हो। दिवाली पर पटाखों से होने वाले वायु व ध्वनि प्रदूषण पर नियंत्रित रखने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने दिशा निर्देश जारी किए। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों का पालन करते हुए आदेश सुनाए और कहा कि रात 10 बजे के बाद पटाखे जलाने पर कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, इस फैसले के बारे में आपका क्या कहना है, आप नीचे वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।